हाँ दाखिली निज़ाम तुम्हारा क्या होगा हमें इससे कोई लेने देना नहीं है हम तो यह है कि फला साहब से जो बातें दिन रात वो कहते रहते हैं जो तो हमारे यहाँ पूछी गई हैं।, हैं वो बातें गुमराह हैं वो गुमराही की हैं वो गलत है जाहिर बात है इसका साफ मतलब है कैसे आदमी के पीछे चलना खतरे से खाली नहीं है आदमी गुमराह हो जाएगा मुतासर होगा मंद होगा जी जैसे ठुले रहेगा রহিম দর্শক ও শ্রোতাবৃন্দ নিশ্চয়ই আপনারা সবাই অবগত আছেন দুই তিন এবং চার ফেব্রুয়ারি দু হাজার চব্বিশ ইংরাজিতে আন্তর্জাতিক আয়ালমি তবলিগি ইজতেমা বাংলাদেশে অনুষ্ঠিত হয়েছে এই ইজতেমাকে কেন্দ্র করে সাদ সাহেবের অনুসারী যারা আছে তাদের মধ্যে একজন মুফতি সাহেব মিথ্যা মানুষের মধ্যে প্রচার করে যাচ্ছেন এবং বলছেন তিনি যে ওয়ান ফাইভ সিক্স ওয়ান থ্রি ওয়ান নামক যে ফতোয়াটি দারাল্লম দেওবন্দের পক্ষ থেকে তার ওয়েবসাইটে নিজস্ব ওয়েবসাইটে পাবলিশ করা হয়েছে ওইখানে দারাল্লম দেওবন্দ বলছে যে এগুলোর সমস্যার সাথে দারাল্লম দেওবন্দের কোনো সম্পর্ক নেই এটা তাদের অন্তর্গত কোন দল এটা কোনো শরীয়ত সম্মত বা শরীয়তের সাথে সম্পর্কিত কোনো বিষয় নয় এই ব্যাপারে আমি প্রথমে এই মুফতি সাহেবের বক্তব্য আপনাদেরকে শোনাব তারপরে এই বক্তব্য যে একটা মিথ্যা বক্তব্য এবং ফতোয়ার ভুল মতলব ভুল ব্যাখ্যা তিনি মানুষের সামনে উপস্থাপন করছেন সেই সম্পর্কে দারুলম দেওবন্দের সোহবা তখসুল হাদিসের উস্তাদ হজরত মুফতি মৌলানা আবদুল্লাহ মারুফি সাহেব দামত বরকাতম আলিয়া ওনার সাথে কথোপকথনের অডিও রেকর্ডিং রেকর্ডিং আপনাদের সবাইকে আমি শোনাবো ইনশাল্লাহ আপনারা সবাই ধৈর্য সহকারে শুনবেন একেবারে ছোট করে বলবেন লম্বা করে বলে যারা এই কথাটা বলেন তারা ভারতের দারুল আলম দেওবন্দের রেফারেন্স দেন আমি একটু মিডিয়ার সঙ্গে স্পষ্ট করে বলতে চাচ্ছি দারুল আলম দেওগন্দের ওয়েবসাইটে তারা যেখানে ফটো পাবলিশ করেন এক লক্ষ ছাপ্পান্ন হাজার একশো একত্রিশ নম্বর ফটো ওয়ান ফাইভ সিক্স ওয়ান থ্রি ওয়ান এই ফটোয়াটি দারুল উলুম দেওগন একদম ছোট্টকারী কথাটা জবাব দিয়েছে তারা বলছেন এটা কোনো সরে ইখতেলাফ নয় এটা কোনো ধর্মীয় ইখতলাফ নয় এটা নিজামউদ্দিন মার্কাজে অধ্যয়ন করেন কোন দল এদের সাথে দারুল উলুম দেওবন্দের কোনো সম্পর্ক নাই আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু ওয়া আলাইকুম আসসালাম ওয়া রাহমাতুল্লাহি আমরা थोड़ी देर आपसे बात करनी है इजाजत हो तो حضرت দারুল উলুম দেওবন্দ का एक फतवा है इसको लेकर लोग लोगों को गुमराह कर रहे हैं और गलत यानी मतलब समझा रहे हैं लोगों को जब حضرت जब दारुल उलूम देओबंद कहता है के इस मसले के यानी तबलीग के सिलसिले में का कोई यानी दारुलूम इस चीज़ के अंदर दखल नहीं करता इससे का कोई लेना देना नहीं तो इसका मतलब क्या होता है फतवे में है जी जी फतवे में, में तो ऐसा नहीं जी तो जी वन फाइव सिक्स वन थ्री वन जो फतवा है इसके अंदर लोग फैला रहे हैं मुखालिफिन लोग जो उनके मानने वाले साथ, साथ के वो कह रहे हैं कि वन फाइव सिक्स वन थ्री वन फर ने ऐसा कह दिया तो हमारी तरफ से ये जवाब दिया जाता है कि दार ने जो कहा है इसका मतलब ये है यानी इमारत और शुरा को लेकर इनका अंदरूनी हाँ, जो मामला है हाँ, हाँ, हाँ इमारत इस और शुरा तो को लेकर ले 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 हाँ, इसमें दारालम की कोई दखल नहीं है जी लेकिन दाख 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 हाँ दाखिली निज़ाम तुम्हारा क्या होगा हमें इससे कोई लेने देना नहीं है हम तो ये है की फला साहब से मुतिक जो बातें दिन रात वो कहते रहते हैं जो तो हमारे यहाँ पूछी गई हैं वो बातें गुमराह हैं वो गुमराहि की हैं वो गलत हैं जाहिर बात है इसका साफ मतलब है कैसे आदमी के पीछे चलना खतरे से खाली नहीं है आदमी गुमराह हो जाएगा मुतासर होगा लाजमन होगा जी जी जैसे ठुड़े रहेगा जी जितनी की जो गुमराही है वो तो वाजे कर दिया गया है जी जी बायदा नाम ले करके उनकी गलत उनकी गुमराह वाजे की है में जी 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 वही बात है तो, हाँ, जी यही बात तो हजरत है लेकिन वो लोगों को गुमराह कर रहे हैं और कह रहे हैं की तो कोई सरोकार नहीं है क्या बात हुई जी। बात है भाई हम हम भी तो यही समझाते हैं आ, अगर, अगर तो, वो वो तो अगर तहरीफ यानी शरीयत के अंदर मुदाखलत न करते तो इमारत तो और शहरा उनका मसला था वो लिख जाने वो हाँ। तो जाने हमारा जी, जी। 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 तो इससे कोई सरोकार नहीं जी सही तो बात है जी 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 हजरत ही आपसे पूछना था जी अलैक् वाले